अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं मोहम्मद असलान और मेरे चैनल का नाम है क्रिकेट गेमर। आज मैं एक वीडियो लाया हूं, वो उस वीडियो के ये बारे में है सफ़े सफ़र। ये सफ़े सफ़र मोबाइल में बहुत लोग खेलते हैं और ये प्ले स्टोर में भी दिखा रहे हैं कि ये चौथे नंबर पे आ रही है दुनिया में सबसे ज़्यादा खेलने वाली। और मैं आज सफ़े सफ़र को आपको बताऊँगा कि इसमें पैसे डायमंड्स हम कैसे फुल कर सकेंगे और हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। चलो गाइस, सबसे पहले हम गूगल पे जाएंगे। गाइस ये आ गए गूगल, तो पहले हम इधर लिखेंगे गाइस। अभी मैं इधर सफ़े सफ़र की स्पेलिंग लिखने लगा हूँ। और गाइस गाइस नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया था, लेकिन अभी मैंने ये लिख लिया मुझे भी कि इधर देखो, इधर इतना कुछ अनलिमिटेड पैसे है। लेकिन गाइस इसको छोड़ो आप, और अभी हम वीडियो इसको अभी सर्च करेंगे। गाइस सबसे पहले ये देखो an1.com सर। गाइस इसको पहले हमें चलाना है और इसको हमने अभी चलाया है। गाइस इसको हमने अभी नहीं दबाना, अभी हम इसको नीचे करेंगे। तो गाइस ये नीचे आ गया है, अभी इसको हम दबाएंगे। गाइस 7 मिनट आ गए हैं। तो गाइस 5 4 3 2 1। गाइस इधर देख रहे हैं आप, कितनी अच्छी अच्छी गेमें आ रही हैं। लेकिन गाइस मैं तो इसकी वीडियो बना रहा हूँ ना। और गाइस इधर आ गया है ऑप्शन डाउनलोड का, और इसको दबाना है। तो गाइस इधर आएगा डाउनलोड एनीवे। गाइस हमने कर दिया है डाउनलोड एनीवे। और गाइस ये थोड़ी प्रॉब्लम हो गई है, लेकिन हम इसको अभी दबाएंगे। गाइस 2 मिनट। गाइस मैंने डाउनलोड एनीवे को दबाया है और देखो ये गाइस इधर सेव हो रही है। तो गाइस अभी हम बस 2 मिनट का इंतज़ार करेंगे और ये उसी वक्त सेव हो जाएगी। गाइस उधर आया था डाउनलोड एनीवे, मैंने उसको दबाया था। थोड़े बहुत मतलब मोबाइल में थोड़ा बहुत नेटवर्क का प्रॉब्लम हो रहा था, लेकिन मैंने उसको दबा दिया है और देखो इधर सेव होने लगी है। आपको कोई मसला नहीं होगा। जब आप उधर आएगा डाउनलोड एनीवे तो आपने कर देना है, आप फिर बाद में कोई शिकायत नहीं करना। तो गाइस ये होने वाली है और देख लो 96 97 98 और 101। गाइस ये होने वाली है। तो गाइस इधर 150 हो गई है, 157 58 160। तो गाइस इधर होने वाली है। गाइस बस इधर दिखा रहा है 1 सेकंड वेट। गाइस इधर हो गई है और मैंने इसको चलाया है और इसको अभी मैं इंस्टॉल कर दूँगा। गाइस आपकी सफ़र होने वाली है 100 साल पहले मेरा एक ख्वाब था। तो गाइस बस आपको 2-3 मिनट पहले बस इंतज़ार करना है। ये मेरा भाई और मेरा चैनल है। गाइस हम इस चैनल को 2 जने चलाना है, एक मेरा भाई है और एक मैं खुद हूँ। क्या तुम गाइस मैं चाहता हूँ कि मेरे इस चैनल पे 1000 व्यूज़ आए। 1000 आई ब्रदर। गाइस इधर आप कितनी एज डालोगे, आपकी जितनी मर्जी। गाइस मैंने इधर अपनी 12 साल की है। तो गाइस इधर चल गए सफ़र। अभी हम एक बारी करेंगे। गाइस क्या कितना अच्छी क्या क्वालिटी है भाई, हमारे को तो आती है, ये हमारे को दिया वजह सिखा रहे हैं। हम तो नहीं है ना, हम प्रो हैं, प्रो हैं। भाई हम इसके अंदर उठ भी सकते हैं। ये देखो है कोई गाइस ये देखो मैं कितना अच्छा खेल रहा हूँ। और गाइस अभी मैं मर रहा हूँ। और गाइस वो मेरा बहुत पीना, लेकिन मैं क्या करूँ। भाई ये मैंने दोबारा बहुत ले लिया है, लेकिन मैं इसको दोबारा जाया करूँगा। अभी मैंने अपनी गाइस ये देखो गाइस, अभी आपको दिखाऊंगा कितने पैसे फुल हैं। गाइस मैंने पहली बारी में ही गाइस ये देखो मैंने कितने मिले। गाइस मेरे ये पूरे। गाइस ये देख लो
कितनी वॉर्स गाइस, कितने पैसे गाइस। और गाइस ये देखो हम कोई भी चीज़ ले सकते हैं गाइस। ये देखो गाइस, मैं आपको खुश करना चाहता हूँ गाइस। मेरी इस वीडियो का मकसद ही ये है कि मैं आपको खुश करूँ गाइस। गाइस इन पैसे से आप कोई भी चीज़ कर सकते हो गाइस। मैं अपनी वीडियो को ख़त्म करने लगा हूँ। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलूँगा।